बगीचा सिन्याखोला निर्माणाधीन मोटर मार्ग का अधिकारियों ने ग्रामीणों के संग किया स्थलीय निरीक्षण, समस्याओं के समाधान का ग्रामीणों को दिया भरोसा। बगीचा सिन्याखोला निर्माणाधीन मोटर मार्ग के कार्य पर ग्रामीणों के द्वारा अनियमितता बरतने की बात कहते हुए प्रशासन से समस्याओं का समाधान करने की मांग की गई थी। आज एनपीसीसी के अधिशासी अभियंता व अन्य अधिकारियों ने ग्रामीणों के संग मिलकर उक्त मोटर मार्ग का स्थलीय निरीक्षण किया। ग्रामीणों के द्वारा मोटर मार्ग का मलबा डंपिंग जोन में डाले जाने, ग्रामीणों के खेतों में पड़े मलबे को हटाने तथा मोटर मार्ग निर्माण के दौरान क्षतिग्रस्त पेयजल लाइनों एवं पैदल मार्गों को सुचारू करने की मांग की गई, जिस पर अधिकारियों के द्वारा शीघ्र समाधान करने का ग्रामीणों को भरोसा दिया गया। इस दौरान सरपंच विक्रम पारिक के साथ ही अन्य ग्रामीण अधिकारी मौजूद रहे। दुर्घटनाओं के लिए अति संवेदनशील रांची रोड में सुरक्षा निर्माण कार्य कराने की ग्रामीणों ने एसडीएम से की मांग। सामाजिक कार्यकर्ता केसर धामी के नेतृत्व में ग्रामीणों ने उप जिलाधिकारी दिवेश सासनी को धारचूला मुख्यालय में ज्ञापन सौंपकर दुर्घटनाओं की दृष्टि से अति संवेदनशील रांची मोटर मार्ग में खतरों का सबब बन रहे दुर्घटना संभावित क्षेत्रों में 19 व 20 मार्च को गांव में होने वाले जगनी मेले से पूर्व सुरक्षा कार्य कराने की मांग की है। आज मेरे द्वारा श्रीमान उप जिलाधिकारी महोदय धारचूला को एक ज्ञापन प्रेषित किया गया है, जिसमें ग्राम पंचायत रांची के लिए बनी सड़क, जो लोक निर्माण विभाग की सड़क है, वो जगह जगह क्षतिग्रस्त तथा गड्ढेमय है। प्रतिदिन 15 से 20 वाहन संचालित होते हैं। वाहनों पर हर समय दुर्घटना खतरा बना रहता है। लोक निर्माण विभाग इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। मैंने श्रीमान उप जिलाधिकारी महोदय को ज्ञापन प्रेषित कर उस पर लिखा है कि दिनांक 19-20 मार्च 2023 को ग्राम पंचायत रांची में जगनी मेला का आयोजन होना है। इससे पूर्व सड़क पर मरम्मत कार्य कराने हेतु ध्वनिमी को निर्देशित करने का आग्रह किया है। सनराइज पब्लिक स्कूल में वार्षिक उत्सव का हुआ आयोजन, विजेताओं को पुरस्कार किए गए वितरित। सनराइज पब्लिक स्कूल का वार्षिक उत्सव गालगो में आयोजित किया गया। कार्यक्रम का विधिवत उद्घाटन मुख्य अतिथि बीजेपी युवा मोर्चा के पूर्व प्रदेश मंत्री राजेंद्र नेगी, विशिष्ट अतिथि पूर्व ब्लॉक प्रमुख राधा बिष्ट, पूर्व पालिका अध्यक्ष अशोक नबियाल, व्यापार संघ अध्यक्ष भूपेंद्र थापा तथा विद्यालय के प्रबंधक नारायण बिष्ट ने संयुक्त तौर पर दीप प्रज्वलित कर किया। इस दौरान छात्रों के द्वारा स्थानीय लोक संस्कृति पर आधारित विभिन्न रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किए गए। प्रधानाचार्य मंजू वर्मा के द्वारा अतिथियों का स्वागत अभिनंदन किया गया। अतिथियों के द्वारा वर्ष भर में खेल, शैक्षिक तथा सांस्कृतिक कार्यक्रमों में विजेता छात्रों को पुरस्कार वितरित किए गए। इस दौरान विद्यालय के समस्त शिक्षक, अभिभावकों के साथ पूरन बिष्ट आदि मौजूद रहे। धारचूला विकास खंड के विभिन्न स्थानों में तेज हवाओं के साथ भारी धूल उड़ने से लोग रहे परेशान। धारचूला विकासखंड के अंतर्गत आज अचानक मौसम का मिजाज बदलने से तेज हवाओं के साथ भारी धूल उड़ने लगी, जिससे जोलजीबी, बलवाकोट, कालिका सहित धारचूला मुख्यालय में आवाजाही करने वाले लोगों के साथ ही व्यापारियों को भी काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। धारचूला के स्थानीय कपिल कुमार ने कहा कि तेज हवाओं के साथ धूल उड़ने से मुख्यालय में लोग काफी परेशान रहे। व्यापारियों को अपनी दुकानें तक भी बंद करनी पड़ी। उन्होंने मल्ली बाजार क्षेत्र में मोटर मार्ग में डामरीकरण करने की प्रशासन से मांग भी की। दोपहर के बाद 2 बजे के बाद आधी तूफान काफी तेज की चली थी और जिस कारण पूरे बाजार में माहौल ऐसा हो गया था कि हर जगह धूल ही धूल, और कुछ व्यापारियों को तो दुकानें बंद करनी पड़ी और हमें भी शटर खुद गिराना पड़ा। और मुझे प्रशासन से ये कहना है कि कहीं ना कहीं जो ये रोड है और इसमें मिट्टी जमने के कारण ये मिट्टी तो अब लगातार गाड़ियां चल रही हैं, इस वजह से मिट्टी ये उड़ते रहेगी हमेशा। और तो मैं प्रशासन से ये गुजारिश करूंगा कि इसमें डामरीकरण भी जरूरी है, जिससे कि सभी की दुकानें बची रहें और साफ सफाई का भी ध्यान रखें। एसबीआई के द्वारा राजकीय बालिका इंटर कॉलेज धारचूला में बालिकाओं को सैनिटरी पैड का किया गया वितरण। भारतीय स्टेट बैंक धारचूला ने CSR योजना के तहत दानवीरा जसूली दताल सोक्यानी बुढ़ी राजकीय बालिका इंटर कॉलेज धारचूला के 100 से अधिक बालिकाओं को सैनिटरी पैड का वितरण किया। प्रभारी शाखा प्रबंधक प्रांजल प्रतीक ने विद्यालय परिवार और बच्चों को बचत करने और बैंक की जनहित योजनाओं की जानकारियां दी। साथ ही बैंक के द्वारा भविष्य में हर संभव मदद का आश्वासन दिया। प्रधानाचार्य महेश चंद्र जोशी ने SBI का आभार प्रकट किया। इस दौरान बैंक की वरिष्ठ लिपिक रेणु हियाकी नगनियाल, सुरेंद्र नबियाल, शिक्षिका शकुंतला टमटा, लाल सिंह गरब्याल सहित कई लोग मौजूद रहे। मुंशियारी बलांती फार्म से सेना को स्थानांतरित करने की जिलाधिकारी से जिला पंचायत सदस्य जगत मर्तुलिया ने की मांग।
सरमौली के जिला पंचायत सदस्य जगत मर्तोलिया ने जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपकर बलाती फार्म से सेना को अन्य स्थान पर स्थानांतरित करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि 1991 में क्षेत्र के त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधियों के आपत्ति के बाद तत्कालीन उप जिलाधिकारी ने उक्त क्षेत्र में भारतीय सेना को पक्के निर्माण तथा विस्तार पर रोक लगाने के आदेश जारी किए गए थे, लेकिन कोरोना काल में सेना के द्वारा उक्त स्थान पर पक्का निर्माण करते हुए विस्तार भी किया गया, जबकि लंबे समय से स्थानीय लोग सेना को अन्यतर स्थान पर स्थानांतरित करने की मांग कर रहे हैं। उन्होंने मांग करते हुए कहा कि सीमांत का हर नागरिक सेना का सम्मान करता है और उचित स्थान पर सेना को भूमि देने के लिए पूर्ण समर्थन करता है, किंतु बलाती फार्म क्षेत्र से सेना को स्थानांतरित नहीं करने पर आमजन के साथ टकराव की स्थिति पैदा हो सकती है, जिससे बचने के लिए प्रशासन को सेना प्रशासन व पंचायत प्रतिनिधियों की बैठक कर उक्त मामले का हल निकालते हुए सेना को अन्यतर स्थान पर स्थानांतरित करना चाहिए। नशा मुक्त उत्तराखंड अभियान के तहत बलवाकोट डिग्री कॉलेज में छात्रों ने लिया नशा मुक्ति का संकल्प। महाविद्यालय बलवाकोट में एंटी ड्रग सेल द्वारा नशा मुक्त उत्तराखंड अभियान के तहत छात्र संघ पदाधिकारियों सहित समस्त छात्रों को प्रभारी प्राचार्य डॉक्टर अतुल चंद ने नशा मुक्ति की शपथ दिलाई। उन्होंने कहा कि आप सभी लोग नशा नहीं करेंगे और जो नशा करेगा उसे रोकेंगे, अपने आसपास के लोगों को नशा नहीं करने के लिए जागरूक करेंगे। उन्होंने कहा कि नशा नाश की जड़ है, इससे सभी छात्र दूर रहें। नशा से केवल एक आदमी ही नहीं बल्कि एक पूरा परिवार, समाज और राज्य भी प्रभावित होता है। उन्होंने नशा मुक्त उत्तराखंड बनाने के संकल्प को पूरा करने के लिए छात्रों से नशे से दूर रहने का आह्वान किया। इस दौरान छात्र संघ अध्यक्ष हेमराज पंत, दीपक धामी, अनिल कुमार, रेणु, शशांक एरी, मनीष पंत, प्रीति चंद, ममता, षष्ठी भावना आदि मौजूद रहे। भारत चीन व्यापारियों ने सरकार से की राहत देने की मांग, बोले कोरोना काल से बर्बाद हुआ व्यापार। भारत चीन व्यापार संघ के अध्यक्ष जीवन सिंह रोंकली के द्वारा आज उप जिलाधिकारी के माध्यम से जिलाधिकारी को ज्ञापन भेजकर निश्चित समय अवधि के लिए धारचूला के व्यापारियों को तिब्बत बाजार में जाने की अनुमति देने की मांग करते हुए कहा कि कोरोना काल से भारत चीन व्यापार बंद होने के बाद से लाखों का माल व्यापारियों का फंस जाने से व्यापारी बर्बाद हो गए हैं। उन्होंने राहत देने की मांग की है। तो बेचने के लिए हमने जो है 1.5 महीने का या 15 महीने का या 2 महीने का हमने समय मांगा, ताकि हम जाके वहाँ के सामान को वहीं दे के वहीं बेच बाच के आने की हमने लिखित दे रखा है। लेकिन इससे पहले भी हमने कितना 36 एप्लीकेशन दिया भारत सरकार की तरफ से, उत्तराखंड की तरफ से, एक भी जो है मतलब उसका उत्तर नहीं आया, इसलिए व्यापारी दुख है। और जो है अभी जो घोड़े खच्चर का भी काम नहीं है और वो कोई भी कार्यस्थल तिब्बत भी जा नहीं चाहते हैं, तो हमने ये अनुरोध कर रखा है कि हमको जो है या तो 1.5 महीने का या 2 महीने का समय दे जाए, और ताकि वहाँ पर सामान बेच बाच के हम आ जाए। तकरीबन जो है 40 व्यापारी या 35 व्यापारी जाते हैं, उससे भी ज़्यादा जाते हैं। कोई जो है अपना सामान लेके आके जाके करते हैं। एक्चुअली जो वहाँ पर छोगरा में जहाँ पर जो हमारा दुकान बनता है वहाँ पर 40 आदमी रहते हैं, उनकी नब्बे होते हैं 5 लाख से लेकर करीब 7-8 लाख तक के सामान वहाँ पर पड़े हुए हैं एक व्यापार। तो हम चाहते हैं कि नब्बे का तो ये चाहते हैं कि आप जो है 5 लाख या 6-7 लाख रुपया बिना ब्याज का दिया जाए 5 साल के लिए, ताकि हम अपना रोजगार कर सकें। जितने भी तिब्बती व्यापारी सब जो है रोड में आगे और बड़ा आपत्ति करना है। नहीं